रहमतुल्लाहि व वरक मौलाना खुर्शीद साहब का बहुत प्यारा बयान इखलास क्या चीज़ है हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए जजाकल्लाह जो इंसानों से देखते हैं दिल के यकीन को कि यकीन किसका है मोहब्बत किससे है और तासुब किस चीज़ का है होना किससे भरा हुआ है इसलिए हजरातिया कराम इस्ला के दावत को इतना सबसे ज्यादा अरसा इसी यकीन के दिल में बिठाने के लिए गुजरता था और फिर अल्लाह के हकाम उतरते थे और जो लोग नबियों के अल्लाह के दीन पर चलते अल्लाह उनको जमीन का बारिश बनाते थे और जामों को खत्म फरमा कर जमीन को साफ करके उनको खलीफा बनाते थे इस तरह नबियों की मेहनत होती थी तो दिल का यकीन ठीक हो अल्लाह ने कामयाबी के लिए इंसान को दिल और ये दिल जो यकीन का यकीन का महल है इसको अल्लाह ने कैसे महफूज कि खाल है खाल के फिर भी आग पसलिए हैं हड्डिये हैं है। और कितने और जो है वो पट्टे वगैरह हैं और उसमें ये दिल और दिल के अंदर ये यकीन ये अल्लाह ला ला लाला ला। तेरे इलावा कोई इबादत के लायक नहीं इसलिए हजूर से कलमा खौफ है और ये, ये है, ऐसा यकीन दावत देते देते बन जाए कि अल्लाह के अलावा किसी चीज का खौफ बाकी ना रहे और अल्लाह के अलावा किसी चीज से उम्मीद ना हो क्योंकि इंसान तो जाहिर इसवाब को देखता है और इन इनवाब के पीछे करने वाली अल्लाह की है और नबी की दावत यही है वला लोगो अल्लाह का वादा सच्चा है तुम दुनिया में हमेशा नहीं रहोगे मौत आएगी खलक आमला। ये मौत और ये मौत भी अल्लाह की मखलूक है मारने वाले भी अल्लाह है और जिंदगी देने वाले भी अल्लाह है और ये मौत और जिंदगी इसलिए दी लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला ताकि अल्लाह तुम्हें आजमाए कि तुम में अच्छे आमाल कौन करने वाला तो है तो इसलिए ये कलमा ईमान कलमा खौफ है कलमा रजा है सारी चीजों का खौफ निकलकर अल्लाह का खौफ दिल में बैठ जाए और सारी चीजों का तसर और उनसे उम्मीद निकलकर अल्लाह की जात पर उम्मीद आ जाए वाक अब्दुल्ला अब रजीलान किसी सफर से वापस आ रहे थे किसी बस्ती में पहुंचे एक चौराहा पर लोगों का रश था तो पूछा क्या हुआ का शेर जंगल से आया है बीच में बैठा हुआ लोग डर रहे अब ये तो अल्लाह के रसूल के सहाबी और सहाबा में से इल्म वाले हजरत उमर रजी अल्लाह के के जो है ये बेटे अल्लाह ने बड़ी समझ इनको दी थी तो ये उतरे और लोगों को चीरते हुए शेर के सामने खड़े हो गए और उससे कहा कि अगर अल्लाह ने तुम्हें इन इंसानों में से किसी को फाड़ने का हुक्म दिया है तो उसको पूरा करो और अगर तुम अपनी मतहे से आए हो तो लोगों को तंग ना करो जो आता है। कान भी है और उसको जोर से थप्पड़ रसीद किया तो तुम और फिर फरमाया कि अल्लाह के रसूल फरमायादम आदम वह कि जिन चीजों का खौफ इंसान के दिलों में होगा चाहे वो हुकूमत का हो चाहे फौजों का हो चाहे हथियारों का हो या अपने इस्बाब और अमवाल का हो या दुश्मनों का हो का जिस चीज़ का भी खौफ होगा अल्लाह की तरफ से उसको तो उन उस चीज़ों को उस पर मुसलत किया जाएगा जिससे आज सारी दुनिया वबाओ और बीमारियों और मखलूक से मुतासर होकर इसके खौफ में मुबतला है फरमाया जिन चीज़ों का खौफ दिन में होगा अल्लाह की तरफ से कि ये ईमान वाले कलमा तो पढ़ते हैं ला और करने वाले ज़ तो अल्लाह की है और इन लोगों के दिलों में खौफ चीज़ों का अल्लाह उन चीज़ों को मसलत कर देते हैं और इसी खौफ में फिर जिंदगी गुजर जाती है वह इन्ना नावकि अबन आदम लिमन रजा हो इबन आदम का इबन आदम अपने दिल में मखलूक़ात से इसवाब से वसाइल और अफवाह से अगर उम्मीद बांधेगा तो इसको उन चीज़ों के हवाले कर दिया जाएगा और अगर ये अपने यकीन बनाकर अल्लाह की ज़ात पर उम्मीद ले आए और अल्लाह की ज़ात ही से उम्मीद रखी अल्लाह किसी के हवाले नहीं करेंगे अल्लाह अपनी कदरत से इनके काम बनाएंगे वज्ल मखरा ऐसे कि जो अल्लाह से डर कर अल्लाह के काम को पूरा करेगा और अपनी जिंदगी को गुनाहों से पाकिदा बनाएगा चाहे सारी कायनात के मखलूक जमा होकर उसके लिए सारे रास्ते बंद कर दे अल्लाह इससे राह निकाल कर दिखाएंगे और अल्लाह इसकी रोजी अटा फरमाएंगे सारे कायनात इस पर बंदिशें लगा दे अल्लाह का वादा है कि मैं तखमे वालों को मैं उनकी तंगियों से राह भी निकालूंगा और उनको जख्मी अता फरमाऊंगा अरे अगर बस्तियों वाले ईमान और अमाल वाले हो जाए तो आसमान और जमीनों की बरकतों के दरवाजे इनके लिए खोल दे ये अल्लाह का वादा है तो मेरे भाई और बुज़ुर्गों जिस तरह हमने मौलाना ख़ुर्शीद साहब की ये प्यारी कारगुज़ारी सुनी हम ये बयानात बस इसीलिए अपलोड करते हैं कि लोगों की ज़िंदगी बदले और हमारी भी ज़िंदगी बदले इसी में हमारी आखिरत की भलाई है क्योंकि ये दुनिया इस दुनिया में ना कोई मुस्तकिल यहाँ रहने आया है और ना रहेगा हमें बस आखिरत के लिए अपने आमाल ठीक करने चाहिए और पांच वक़्त की नमाज़ पाबंदी से पढ़ना चाहिए क्योंकि इसी का पहला हिसाब किताब कबर में होगा और बाकी हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए बयान को इसलिए अपलोड नहीं किया क्योंकि कुछ जी मसाइल की वजह से टाइम नहीं मिला मगर इन आप डेली बेसिस पे बयानात अपलोड होंगे जजाकल्ला माशाल्लाह